ફ્રિજી મહોત્સવને લઈને અમદાવાદમાં મૂર્તિઓની માંગ વધી છે તો બીજી તરફ સમયસર માટીનો સમાન ન મળતા વેપારીઓને મુશ્કેલી. ગણેશ ચતુર્થીનો તહેવાર નજીક આવતાની સાથે જ અમદાવાદ સહિત ઠેર ઠેર જગ્યાએ ગણેશજીની મૂર્તિઓની માંગ ખૂબ વધી ગઈ છે. ત્યારે ગણેશ મૂર્તિકાર કારીગર વિજય નાયકે આ બાબતે જણાવ્યું કે લોકો તરફથી એટલી માંગ વધી ગઈ છે કે તેઓ દ્વારા એક મહિના પહેલા જ બુકિંગ બંધ કરી દેવામાં આવ્યું. તેનું કારણ પૂછવામાં આવતા તેઓએ જણાવ્યું કે વરસાદને કારણે તેમને સમયસર માટીનો સામાન મળ્યો નથી અને ફેક્ટરીઓમાં સ્ટોક પણ પાણીમાં ડૂબી ગયો હતો જેના કારણે સામાન મેળવવામાં ખૂબ જ મુશ્કેલી પડી અને હવે જે કંઈ મળ્યું છે તેના ભાવ ખૂબ વધી ગયા છે તેટલા માટે તેઓને મુશ્કેલી વેઠવાનો વારો આવ્યો છે और यहाँ पर हम पंद्रह साल से इस जगह पर ऐसा मेरा ये धंधा तो है छियासी साल का पुराना धंधा है हमारा मेरे पिता श्री करते थे उसके बाद मैंने नए उस... इस बार एक अच्छा माहौल लग रहा था कि भी अच्छे से गले जाएंगे और समाज में लोगों में अवेयरनेस भी आई है कि एनवायरमेंट फ्रेंडली गणेश एनवाइ की माहौल एक धंधा भी अच्छा होने की उम्मीद थी मगर इस क्या वजह रही कि आपको जितना सोचा था उतना नहीं हो पाएगा और देखो लोगों का क्रेज तो काफी बढ़ा है लोगों की मतलब मांगनी इतनी है कि मैंने तो एक महीने पहले से बुकिंग बंद करवाया क्योंकि इसका कारण एक तो मिट्टी का जो माल है वो हमको सही टाइम से मिला नहीं उसका कारण है बारिश बारिश की वजह से मतलब आ, पूरी फैक्ट्री में लोगों को पानी में थी तो जिसकी वजह से माल जल्दी आ नहीं पाया और इतने मुर्तियाँ हम आगे बढ़ा नहीं सके उसके साथ संख्या मिट्टी मिलती थी वहाँ पे किस सिचुएशन थी और इस बार क्या लग रहा है कि आप अपने कस्टमर को संतोष दे पाएंगे देखो बारिश की वजह से नदी तालाब में इतना पानी था कि माल भी निकल नहीं सकता था और जहाँ जहाँ फैक्ट्री में जो माल भी था तो वो फैक्ट्री भी पानी में ही थी उसकी वजह से हमें माल मिलना बहुत मुश्किल हो गया था और अभी तो मतलब जो जब मिला तो उसके रेट इतने सारे बढ़ गए मतलब ट्रांसपोर्टेशन के लेके सब सभी चीज को चीज़ों के भाव बढ़ गए हैं यहाँ पर तो उसकी वजह से मतलब क्या हुआ कि मूर्ति का जो हमारा प्रोडक्शन है वो निकल नहीं सका तो संख्या कम रही और कस्टमरों को मतलब मना ही करना पड़ता है ऐसा एस, माहौल हो गया है